नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। दोस्तों, एसएससी दिल्ली पुलिस स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, एसएससी दिल्ली पुलिस का एडमिट कार्ड हुआ जारी। दोस्तों, इसे कैसे डाउनलोड करते हैं आपको पूरी प्रोसेस बताएंगे। दोस्तों, वीडियो पर लास्ट तक बने रहना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। दोस्तों, आपको गूगल पे जाना, गूगल पे के सर्च करना सरकारी जॉब। जैसे फ्रेंड आप सर्च करेंगे, आपको जो टॉप पर जो लिंक दिखी है सरकारी जॉब, ये लिंक पर क्लिक करना है। फ्रेंड, इसको क्लिक करें मतलब स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको टॉप पर मिल जाएगा एसएससी दिल्ली पुलिस एससी मिनिस्ट्रियल टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड, आपको ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। या आर्टिकल रीड आउट कर सकते हैं दोस्तों। ये दोस्तों कल ही जनरेट हुआ 10 अक्टूबर को एसएससी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल स्किल टेस्ट एडमिट कार्ड, दिल्ली पुलिस डिपार्टमेंट। दोस्तों, आपने ये तो रीड आउट कर लिया होगा। आपको एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करते बताते हैं। इसके लिए कॉल करना है आपको। यहाँ पर दिखा है डाउनलोड फॉर टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड, डाउनलोड फॉर टाइपिंग टेस्ट नोटिस। दोस्तों, पहले टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड देखते कैसे होता है। तो सर्वर डाउन चल रहा है, इसे स्क्रॉल करना है। कुछ इस तरह इंटरफेस दिखेंगे। यहाँ पर आपका आईडी, रजिस्टर आईडी डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, वेरिफिकेशन ह्यूमन डालना है। दोस्तों, जैसे आप इसको डालेंगे, सर्च करेंगे, आपकी आईडी जनरेट होंगी। उसके बाद दोस्तों आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। जैसे अब एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं। और उसका उसका एडमिट कार्ड नोटिस क्या है अपन देखते हैं। डाउनलोड फॉर क्या हो गया ये।